बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम भाई। ये कजला चेक करें माशाल्लाह, ये ओरिजिनल सरगोदा का मुंदरा कजला है। ब्रीडर क्वालिटी में इसकी उम्र तकरीबन 8 माह है। माशाल्लाह खाता पीता सेहतमंद, किसी किस्म का कोई नुक्स या बीमारी नहीं है। ऊंचे माथे वाला और फुल टी शेप नकोड़ा है माशाल्लाह। इसकी आप आंखें चेक करें, बहुत ही प्यारी, फुल ब्लैक, कान रेशम की तरह मुलायम माशाल्लाह। आप इसकी झालर चेक करें, सीने तक अभी से इसकी झालर एक बड़े कजले जैसी है। सीधी लंबी और मजबूत टांगे हैं इसकी। ये डबल हड्डी वाला कजला है। इसका वज़न अगर 6 मन तक हो जाए तब भी इसकी टांगे जो हैं इसका वज़न उठा सकती हैं माशाल्लाह। आप इसकी स्किन देखें, चमकदार स्किन है इसकी। ये देखें स्किन में कितनी गुंजाइश है, ये कितनी नरम और ढीली ढाली स्किन वाला बच्चा है। खाने में बहुत अच्छा है, पेट भर के खाता है और हमेशा ढीली स्किन वाले ही वज़न बढ़ाते हैं। चौड़ा सीना, लंबाई चेक करें, जोड़, पेट, पिछली टांगे माशाल्लाह क्वालिटी वाली चीज़ है। कोई नुक्स, बीमारी या किसी किस्म का फॉल्ट नहीं है। ये प्योर ब्लड का कजला है। इसमें हर वो खुसूसियत मौजूद है जो एक अच्छे ब्रीडर में मौजूद होनी चाहिए। हमारे बकरों का गोश्त इंतहाई लजीज, बीमारियों से पाक और तवानाई से भरपूर होता है, क्योंकि हम बकरों को किसी भी किस्म का केमिकल या कंपनी मेड फीड का इस्तेमाल नहीं करवाते। सिर्फ दरख्तों के पत्ते, घास और हमारी अपनी चरागाह में उगाए गए मुख्तलिफ़ किस्म के चारा जात जानवरों को खिलाए जाते हैं, जो कि 100% ऑर्गेनिक होते हैं। हम किसाई के रेट्स पर बकरे फ़रोख्त करते हैं। सिर्फ ब्रीडर बकरों का रेट निस्बतन थोड़ा सा ज़्यादा है। हम सिर्फ अपने फार्म के बकरे सेल करते हैं।